السلام. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال الله سبحانه وتعالى: إن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وقال الله تبارك وتعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحكمة ضالة المؤمن، فأينما وجدها أخذها. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة، قيل: وما إخلاصها؟ قال: أن تحجزه عن محارم الله. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قابل احترام بزرگ اور بھائیو، اس دنیا میں اور اس مخلوق میں سب سے اعلی مقام اور سب سے اعلی رتبہ اور مرتبہ حضرات انبیاء علیہم السلام کا ہوتا ہے. انبیاء علیہم السلام سے افضل نہ فرشتے ہیں، نہ انسان ہیں، نہ جنات ہیں. ان کے علاوہ سب سے اعلی مرتبہ حضرات انبیاء علیہم السلام کا ہوتا ہے. کیوں؟ وہ اللہ کا پیغام، وہ اللہ کا کلام انسانوں کو اور جنات کو پہنچاتے ہیں. اور جو ناگواریاں پیش آتی ہیں، جو دشواریاں پیش آتی ہیں، ان پر صبر کرتے ہیں، ان پر شکایت نہیں کرتے. آدمی کی ترقی کے لیے دو سیڑھی ہیں، ایک صبر اور ایک شکر. صبر کا ابتدائی مرحلہ، ابتدائی جو ہے سلسلہ، تو کڑوا ہوتا ہے. اول الصبر صبر، کیونکہ صبر تو شروع میں بڑا دشوار ہے، کڑوا ہے، لیکن آخر ہو مثل العسل. اگر کوئی جھیل جائے گا اور برداشت کر لے گا اور تحمل سے کام لے گا، پھر اللہ پاک کا وعدہ پورا ہوگا: انما العسر یسرا. العسر معرب باللام ہے اور یسر نکرہ ہے، ایک دشواری اور کئی آسانی. آدمی گشت میں جھیل جائے، آدمی سامنے والے سے برداشت کر جاوے، پھر اللہ پاک سامنے والے کو موم کر دیں گے، نرم کر دیں گے. چنانچہ اس کام میں، یعنی دعوت کے کام میں، عبادت کے کام میں، خدمت کے کام میں، علم و تعلم کے کام میں، کیونکہ برداشت زیادہ ہے، جھیلنا، برداشت کرنا. اگر آدمی عبادت کی ناگواریاں نہیں جھیلے گا اور عبادت کی دشواریاں نہیں جھیلے گا، تو اگلی ترقیات کو نہیں پہنچ سکے گا. اگر پڑھنے کے مجاہدے نہیں برداشت کرے گا، تو عالم بھی نہیں بنے گا اور عامل بھی نہیں بنے گا. ناگواریاں آگے لے جاتی ہیں. انبیاء علیہم السلام کو جن ناگواریوں سے گزارا جاتا ہے، وہ مثالی ہوتی ہیں. ان کے بعد والوں کو ان دشواریوں سے نہیں گزارا جا سکتا.
क्यों? उनमें उस दर्जे का तहम्मुल मुमकिन नहीं। इसलिए लिखा है, अगर किसी का जी घबराता हो और किसी को तसल्ली ना हो, भाइयों से, खानदान वालों से, कबीले वालों से परेशान हो, तो सूरह यूसुफ पढ़ा करे। सूरह यूसुफ पढ़ने से जी टिक जाएगा, भाइयों की नागवारियां बर्दाश्त में आ जाएंगी। यानी अंबिया अलैहिस्सलाम के किसस वाकयात और इनके जो है दावत के और इनके इबादत के और इनके मामलात के और इनके अखलाक के किस्से हम पढ़े। ये इमाम है और इनकी इमामत तस्लीम है और कयामत तक के इमाम है। खासकर इमामुल अंबिया, तो दावत की लाइन में, इबादत की लाइन में, खिदमत की लाइन में, रात में और दिन में, और इनफरादी और इज्तिमाई तमाम मसाइल में अंबिया अलैहिमुस्सलाम उस्वा होते, बेहतरीन नमूना, खुदा के पसंदीदा जो है अखलाक के मालिक होते। इसलिए आप कुरान पढ़ेंगे, एक एक जगह हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दस दस फजाइल हैं। इसलिए कि इस चाल के चलने के लिए और इस रास्ते के इख्तियार करने के लिए अपने आप को अंबिया की सिफात का आदि बनाना पड़ेगा। वो दावत देने में कैसा जो है उसलूब इख्तियार करते थे, दावत देने में कैसा अंदाज इख्तियार करते थे। कोई नबी, कोई कौम ऐसी नहीं मिलेगी जिसमें नागवारियां पेश ना आई हूं। आप किसी नबी के किस्से को पढ़ो, 25 नबियों में से, 27 नबियों में से जिनके नाम अल्लाह पाक ने लिए हैं कुरान में, उन नबियों में से किसी नबी का किस्सा आप पढ़ेंगे, उनकी कौम ने मुकाबला किया है, मुजादला किया है, जो हो सकता था वो किया है। अल्लाह पाक ने कुरान में नबियों के वाकयात बताए और मुताज्जद जगह बताए, कितनी जगह। हजरत शाह वलीउल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह, मुफस्सिर कबीर, मुहद्दिस कबीर, उनसे किसी ने पूछा, अल्लाह पाक ने कुरान पाक में एक एक मजमून को कई कई जगह क्यों बताया है, एक एक वाकये को कई कई जगह सुनाया है। जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम तकरीबन 78 जगह मजकूर है कुरान में। तो उन्होंने फरमाया, हजरत शाह वलीउल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह, क्योंकि बार बार के किस्से, बार बार के तस्करे और बार बार के ये वाकयात इसलिए दोहराए जाते हैं और इसलिए मुकर्रर लाए जाते हैं ताकि आदमी के दिल में इनकी अजमत, इनकी अहमियत, इनकी हकीकत जम जाए। कि फिरौन को दावत देना सब्र का नतीजा है, हालांकि अल्लाह पाक को मालूम है कि ये फिरौन को 30 साल दावत दिलवाएंगे हम और ये कबूल नहीं करेगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम 3 महीने के आए थे फिरौन के घर में, 3 महीने के आए थे। जो खुदा चाहेंगे वो होगा, जो हम चाहेंगे और हमारे बादशाह चाहेंगे और हमारे रईस चाहेंगे, हमारे चाहने से कुछ भी नहीं होगा। वमा तशाउन इल्ला यशा अल्लाह, तुम्हारी चाहतें हमारी चाहत पर वकूफ हैं। क्यों? दिल का मालिक कोई और है, दिल पर कब्जा किसी और जात का है। इसलिए दिल को कल्ब कहते हैं, फिरने वाली चीज, बदलने वाली चीज। हदीस पाक माता, दिल तो ऐसा है जैसे किसी मैदान में पड़ा हुआ पर, किसी मैदान में पड़ा हुआ पर जब उसी तरफ की हवा आएगी उधर उड़ जाएगा। ये फरिश्तों के माहौल में रहेगा, ये तस्बीह तिलावत के माहौल में रहेगा, ये उलमा की सोहबत में, औलिया की खिदमत में रहेगा, इसको जिक्र का शौक लग जाएगा, कुरान पढ़ने का शौक लग जाएगा, दुआ मांगने का शौक लग जाएगा। चुनाचे जमात में क्या होता है, 5 आदमी नमाज पढ़ रहे हैं तहज्जुद की, रो रहे हैं, ये छठा और सातवां और ये बाकी लोग भी शर्मिंदा होते हैं और खड़े होते हैं और ये भी नमाज पढ़ते हैं।
माहौल तो असर लाकर रहता है। अगर भले लोगों के साथ बैठेंगे तो भलाई का मिजाज बनेगा। सोहबत का दिन बड़ा भारी दिन होता है। हाजी अबू बकर नहीं कहते, कारी उमर नहीं कहते, काजी अली नहीं कहते, बल्कि उनको सहाबा कहते हैं। सोहबत का दिन पक्का होता है। किसी के साथ रहने से और किसी के पास रहने से सिफात मुंतकिल होती हैं, क्योंकि सीने से इल्म जाता है, जबान से तो जो है वो रुख लेता है। इसलिए बुजुर्गों, सहाबा की सोहबत बड़ी चीज है। हुजूर के साथ अलैहिस सलाम रहकर सहाबी बन गए, तो ये दिन जैसे माहौल में जाएगा वैसा बन जाएगा। इसलिए हमें हुक्म मिला, कूनू मास सादिकीन, भले लोगों के साथ रहो। भले लोगों के साथ रहोगे तो इत्र बेचने वाले की तरह हो, या तो इत्र खरीद लोगे, वरना खुशबू तो कहीं जाएगी नहीं। और बुरे आदमी की सोहबत से बचो। क्यों? बुरा आदमी वाला ऐसा है जैसे आग वाला। अव्वल तो आग वाले के पास बैठने से कपड़े जलेंगे, और कपड़े बच गए तो धुएं की बदबू तो कहीं जाएगी नहीं। आदमी जैसो में रहता है वैसा बन जाता है। सोहबत बड़ी चीज है, तो जो अल्लाह पाक चाहेंगे वो होगा, हम जो चाहेंगे वो नहीं होगा। अल्लाह पाक कादिर मुतलक हैं, वो किसी कैद के और किसी शर्त के मोहताज नहीं है। अगर नहीं है उनकी कुदरत में, उनकी रुबूबियत में, उनकी उलूहियत में और उनकी तमाम ताकतों में, इन नहीं है, अगर नहीं है, नहीं अगर कुछ नहीं है, वो तो तने तनहा हैं और अहदुस समद हैं, लम यलिद वलम यूलद हैं, न वो किसी के बाप न किसी के बेटे और न उन्हें किसी की जरूरत है। तो फिरौन नहीं चाह रहा कि मूसा अलैहि सलाम दुनिया में आए, लेकिन फिरौन को खुदा दिखा रहे हैं और सारी दुनिया के फिरौनों को दिखाया जाएगा। हम जब चाहेंगे जो चाहेंगे करेंगे और हमें कोई रोक नहीं सकेगा। नुजूमियों ने बता दिया है कि वो आज मुंतकिल होने वाले हैं। औरतों को अलग, मर्दों को अलग सुला दिया, और इसके सराहने वो काम करा दिया जो ये नहीं चाहता था। औरतों के निगरान और मर्दों के निगरान से वो काम करा दिया। सराहने ले तू, सारी औरतों को रोक रहा है, सारे मर्दों को अलग कर रहा है। हमारी कुदरत से कोई चीज नामुमकिन नहीं, ले तेरे सराहने कराते हैं। तो हजरत मूसा अलैहि सलाम 30 साल रहे इसके घर में और ये नहीं चाहता था। लंबा किस्सा मैं नहीं अर्ज करना चाहता, जो अल्लाह पाक चाहेंगे वो होगा। फिरौन को 30 साल दावत दिलवाई कि 30 साल इसके घर में रहे हो, लिहाजा इसको दावत दो। और दावत भी कैसी दी मुसलसल। हमारे साथी तो यूं पूछते हैं, 3 महीने हो गए मैं दूसरा गश्त करते हुए, कितने दिन करें? हमारे साथी तो कहते हैं हमारी जमात को दूसरी मस्जिद में गश्त करते हुए इतने दिन हो गए, वहां तो 950 साल बताई जा रही मुद्दत, यहां तो 30 साल मुद्दत बताई जा रही है। क्योंकि दावत के काम में तसलसल है, इबादत के काम में तसलसल है, खिदमत में तसलसल है, इल्म सीखने में तसलसल है, इल्म सिखाने में तसलसल है। तो अल्लाह पाक जो चाहेंगे वो होगा। फिरौन नहीं चाह रहा मेरे घर में ये रहें, लेकिन फिरौन का दिल किसी के कब्जे में है। आसिया को अल्लाह पाक ने तैयार कर दिया, जराए तो वो बना देते हैं, असबाब और वसाई तो बना देते हैं, लेकिन निजाम सब खुदा का है। तो हजरात अंबिया अलैहिस्सलाम को हम खूब पढ़े हैं, जो चाहेंगे वो होगा। अंबिया अलैहिस्सलाम की दावत में मिलेगी आजिजी, नरमी। इतना खबीस है, बाज़ उलमा ने लिखा है
कि शैतान फिरौन से कहने लगा, अरे तू तो मुझसे भी आगे बढ़ गया, मैंने भी खुदाई का दावा नहीं किया और तू तो खुदाई का दावा कर बैठा। तो कहने लगा अब हट जाऊं? नहीं, अब हटे भी मत, अब तो बाकी रहे। लेकिन ऐसे अखबस को और ऐसे जिलाउताद को, क्योंकि जब किसी को सजा देता चारों हाथों पैरों पर मेख गाड़ देता, इसके जेल खाने में और इसके कैद खाने में इतना अंधेरा कि आदमी को खुद को कुछ ना दिखे, कुछ सुनाई ना दे, कुछ दिखाई ना दे, वो देखने आला किसी को देख ना पाए। जिलाउताद मेख गाड़ने वाला हाथों पे पैरों पे मेख गाड़कर सजा देता, लेकिन इसके लिए भी यूं कहा दोनों भाइयों से, हजरत मूसा अलैहि सलाम छोटे भाई से और हजरत मूसा अलैहि सलाम के बड़े भाई ढाई तीन साल हजरत हारून से, दोनों के दोनों नरमी से बात करना। और नरमी में भी ताकीद है, फकूला लहुमा कौल लयिना, नरम नरम बातें करना। दावत के काम में नरमी है, हमारे पास सख्ती नाम की कोई चीज नहीं है, क्योंकि नरमी जहां आ जाएगी वहां जीनत आ जाएगी, और जहां से नरमी निकल जाएगी वहां तो बदमजगी आ जाएगी, चाहे मियां बीवी हो, चाहे पीर मुरीद हो, चाहे उस्ताद शागिर्द हो, और चाहे इमाम और उसके मुक्तदी हो। इसलिए नरमी 30 साल तक, क्योंकि दो काम करने हैं, जिक्र में लापरवाही नहीं करनी, दावत दे रहे तस्बीह पूरी नहीं हो रही, दावत दे रहे आमाल पूरे नहीं हो रहे, क्योंकि कोई गाड़ी कोई हवाई जहाज बगैर अपनी खुराक के बगैर अपने ईंधन के नहीं उड़ता। हर एक को खुराक चाहिए, दाई की खुराक है इनफिरादी आमाल का पूरा करना, दाई की खुराक है अपने खुदा से राबता रखना, अपने खुदा के राबते में रहना। खुदा से राबता रखेंगे, एला तू ताकतवर है मैं कमजोर हूं, तू पाक है मैं नापाक हूं, तू हर चीज को जय जानता है मैं कुछ नहीं जानता, क्योंकि खुदा के रास्ते में राबते में रहे आदमी, जिसकी निगरानी में आदमी काम करता है उसको हाल बताता है। अल्लाह पाक भी क्या फरमा रहे हैं, कहने लगे जी मुझसे एक कत्ल हो गया है, एक किप्ती को मैंने मार दिया है, लिहाजा वजन मुझे मारेंगे। अल्लाह पाक ने फरमाया अस्माउ व अरा, मैं देख भी रहा हूं और सुन भी रहा हूं, जाओ जाओ। हर काम करने वाला जहां काम कर रहा है वो अल्लाह पाक की निगरानी में है। अस्माउ व अरा हर एक के लिए, अल्लाह पाक हर एक की बात सुनते हैं, क्या कहता है ये, अल्लाह पाक देख रहे हैं ये कैसे काम कर रहा है और सामने वाला इसके साथ क्या बर्तावा कर रहा है। कोई काम करने वाला खुदा की निगरानी से जो है बगैर नहीं, अल्लाह पाक की निगरानी में। ला ताखुदु सिनतु वला नौम, ऊंग नहीं आती उनको, नींद नहीं आती, थकन नहीं होती, वो तो देख रहे हैं ये रात को कितना रोता है, दिन को कितनी मेहनत करता है। इसलिए अल्लाह पाक दो चीज देखते हैं, दो चीज नहीं देखते, वो तो आमाल देखते हैं, अमवाल नहीं देखते। इसके अमल कैसे हैं, अमल से बर्तावा होगा। सच बोला है इसने, नजात दे देंगे, झूठ बोला है, फरिश्तों को इसकी बदबू से नफरत आएगी और दूर हो जाएंगे। चुनाचे हर बुरे काम के करने के वक्त शराब हो या जुआ हो या जिना हो, क्योंकि फरिश्ते साथ नहीं रहते, फिर जानी भी हो फरिश्ते भी साथ में हो ऐसा नहीं होगा। वरना हर मोमिन के साथ उलमा ने लिखा है, लहू मुआक्किबात बैन यदई के ज़ैल में लिखा है, किसी के साथ 160 है, किसी के साथ 360 है, और किसी के साथ कम और ज्यादा है।
बात फरिश्ते तो इसलिए रहते हैं इसकी आंख में कोई चीज चली ना जाए, इसके मुंह में कोई चीज चली ना जाए सोने के दरमियान। आयतुल कुर्सी पड़ी है, लिहाजा इसके करीब में चोरी भी नहीं होगी, इसके घर भी नहीं होगी, इसके पड़ोस में भी नहीं होगी। अल्लाह पाक फरिश्ता मुकर्रर कर देते। आदमी तो फरिश्तों की हिफाजत में रहता है, बहुत से फरिश्ते तो पीछे रहते हैं कि आदमी को वो मखलूक धक्का ना मार दे जो इसको देखती है जिसको ये नहीं देखता। क्योंकि बहुत से फरिश्ते इसलिए रहते हैं, इसकी पेशानी के पास रहते हैं। मुज़क्किरातुल खैरात, भली बातें इसको सुझाते हैं, इसको बताते हैं, अगर ये भूल जाता है इसको याद दिलाते हैं। चलो इज्तिमा हो रहा है वहां निर्मल में, देखो हज के फार्म भर दो, देखो फला आलिम दीन आए हुए उनकी मजलिस में चलो। ये फरिश्ता इसकी दरूद पाक को मदीने पाक लेके जाता है, ये फरिश्ता इसको भली बातें सुझाता है। तो आदमी तो फरिश्तों के साथ है। अल्लाह पाक ने आदमी को हिफाजत दी है, और जो आदमी फरिश्तों के माहौल में रहेगा फरिश्ते उसकी मदद करेंगे। हर नफ्स में बुराई के और भलाई के करने का मादा है, फरिश्तों में तो खैर ही खैर का मादा है। वो तो सजदा करते हैं, रुकू करते हैं, दुआ करते हैं जी, जिक्र करते हैं और भले काम करते हैं, बुराई का मादा ही नहीं है उनमें। इसलिए कोई फरिश्ता जन्नत में नहीं जाएगा। जन्नत में जाने वाली कौम तो सिर्फ दो हैं, इंसान और जिन्नात। और इंसान तो है ही है, जिन्नात के बारे में तो बाज उलमा का, बाज अइम्मा का दूसरा कौल भी है। इंसान और जिन्नात तो जन्नत में जाएंगे, फरिश्ते नहीं जाएंगे। उनको अमल करने में क्या मुजाहदा है, इनके नफ्सों में, मिजाज में, नफ्स में तो दोनों खूबी हैं। ये तो बुराई की तरफ भी चलता है, भलाई की तरफ भी चलता है। इस पर तो तीन किस्म के मरहले आते हैं। पहले तो ये बुराइयों की सुझाता है, इसके मिजाज में बुराई है। हजरत यूसुफ अलैहि सलाम इसके मिजाज को और इसकी खासियत को और इसकी तासीर को बताते हैं। वमा उबर्रियु नफ्सी इन्न नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू, मुझे बचा दिया है अल्लाह पाक ने ज़ुलेखा से, लेकिन फिर भी क्या कह रहे हैं, मैं अपने आप को बरी करार नहीं देता। क्यों? नफ्स जो है ये तो बुराइयों की सुझाता रहता है, बुराइयों की तरफ खींचता रहता है। दो दुश्मन है आदमी के, और तीसरी एक और चीज दुश्मनी के है। आदमी का दुश्मन है नफ्स, आदमी का दुश्मन है शैतान, आदमी के दुश्मन है उसकी गंदी आदतों की जय मश्क। क्योंकि शैतान तो इतना कमजोर दुश्मन है, आप लाहौल पढ़ोगे वो भाग जाएगा। चुनाचे आपने देखा होगा जब अजान होती है कुत्तों की आवाज आती है, क्योंकि ये इंसान ये कुत्तों की शक्ल में भागता है, अजान के जुमलों को, अजान के दावत के मिजाज को बर्दाश्त नहीं कर पाता। पीछे से हवा निकलती रहती है और ये भागता रहता है, और जब अजान पूरी हो जाती है वापस आ जाता है, और फिर जब तकबीर शुरू होती है फिर भागने शुरू करता है, भाग जाता है। क्योंकि शैतान का मुकाबला इबादत से नहीं होगा, दावत से होगा। इसलिए ये बड़ा कमजोर है, लाहौल पढ़ने से भाग जाएगा, बहुत कमजोर है। एक सहाबी रजी अल्लाह तआला सदके की खजूरों की देखभाल कर रहे हैं, और चोर आया चोरी करने के लिए, हजरत सहाबी रजी अल्लाह तआला ने इसको पकड़ लिया। पकड़कर कहने लगे, अब तुझे अल्लाह के नबी की मजलिस में ले जाऊंगा। इसने कहा, अब तो मुझे छोड़ दो, आइंदा नहीं आऊंगा।
तो मोमिन तो भोला भाला होता है, सीधा साधा होता है, ये यकीन कर लेता है। और चालाक जो होता है वो तो फासिक होता है। यूं कहें इसको छोड़ दिया वादे पर। इन्होंने जाकर अल्लाह के नबी को कारगुजारी सुना दी, कारगुजारी सुनाई, आपने फरमाया वो कल फिर आज की रात फिर आएगा। चुनाचे सहाबी रजी अल्लाह तआला ने यकीन कर बैठे कि आएगा, वो आया, पकड़ लिया। मालूम हुआ आदमी शैतान को और शरीर को पकड़ सकता है खुदा की मदद से। ये जो आदमी कहते हैं ना, मेरे बस की बात नहीं, मैं क्या कर सकता हूं, तू सब कुछ कर सकता है खुदा की मदद के साथ, और तू कुछ नहीं कर सकता खुदा की मदद के बगैर। तेरे बस में कुछ भी नहीं है अगर खुदा तेरे साथ नहीं, और तू सब कुछ है खुदा की मईयत से, खुदा की कुव्वत से, खुदा की नुसरत से। यूं कहीं आ गया, इसको फिर पकड़ लिया, फिर वादा वईद करने लगा और कहने लगा अब छोड़ दीजिए, दोबारा नहीं आऊंगा जी। दोबारा की कारगुजारी जाकर नबी जी को सुना दी। मालूम हुआ हम तो अपने हाल को उलमा को बताएंगे, काम करने वालों को सुनाएंगे, ताकि अगली रहबरी मिले, अगली रहबरी मिले। अल्लाह के नबी जी ने फरमाया वो फिर आएगा। तीसरी रात फिर आ गया, आज इसको फिर पकड़ लिया। हम तो रहबरी में चलेंगे, बेरहबरी नहीं चलेंगे। नमाज में वजू टूट गई, खबर है नहीं अब क्या करना है, बैठा हुआ है, खड़ा हुआ है। भाई अपना हाल सुना किसी को, वो तुझे बताएंगे कि पीछे से वजू निकलेगी और नाक तेरी पकड़वाएंगे, तेरी इज्जत नमाज में बाकी रखवाएंगे। इस्लाम बेइज्जती का जरिया नहीं है, इस्लाम तो एहतराम का है काम। देखिए कितना ख्याल है, वजू नीचे से निकली है, नाक पकड़वा के इसको जो है बतलाया है, भाई इसकी बिचारे की नक्सीरी फूट गई है। लिहाज, मरवत, रियायत, ख्याल बहुत बड़ी चीज है। हम उलमा की रहबरी में, जानने वालों की रहबरी में रहेंगे तो हमें बहुत सारी चीजों में रास्ता मिलेगा। अगर अंधेरी रात में रोशनी चाहिए तो अंधेरी दुनिया में हिदायत का नूर चाहिए, कुरान का नूर चाहिए, रहबरी के लिए इल्म हिदायत चाहिए। इसलिए अंबिया अलैहिस्सलाम दावत के साथ, दावत के लिए आते हैं ईमानी ताकत के साथ, इल्म की कुव्वत के साथ। 1,24,000 या जितने भी नबी आए हैं, कोई नबी बगैर इल्म के नहीं, बगैर ईमान की दावत के नहीं। वो तो इल्म की रहबरी से काम करते हैं और ईमान की ताकत के साथ काम करते हैं। दो चीजें बुनियादी हैं, जैसे आदमी की बुनियाद दो पैरों पर, दो आंखों से ज्यादा जरूरी है दिल की रोशनी। दो चीजें अलग अलग होती हैं, एक बसीरत होती है, एक बसारत होती है। एक हजरत मुफ्ती साहब फरमाते थे, बसीरत तो बहुत लोगों के पास नहीं होती, और बसारत बहुत लोगों के पास होती है, बसीरत नहीं होती। क्योंकि बसारत के बगैर तो कम लोग मिलेंगे, लेकिन बसीरत के बगैर थोड़े लोग, ज्यादा लोग मिल जाएंगे। आंखों के अंधे दुनिया में कम हैं, दिल के अंधे ज्यादा हैं। दिल की बसीरत मिलेगी कुरान से, हदीस से, कुरान वालों से, हदीस वालों से, जिक्र से, तस्बीह से, तिलावत से, गुनाहों से बचने से। और दावत को जो बताया है बसीरत के साथ बताया है, आंखों का अंधापन तो चल जाएगा लेकिन दिल का अंधापन हरगिज नहीं चलेगा। आप तारीख पढ़ो, हजरत अब्दुल्ला इबन उम्मे मक्तूम रजी अल्लाह तआला अन्हु वर्दाहू 8 मरतबा या उससे जायद मरतबा मदीने पाक में अल्लाह के नबी के बाद नाइब अमीर रहे हैं।
मालूम है बसीरत कहां नुकसान, जी आंखों का अंधापन कहां नुकसान देता है, हालांकि वो तो आंखों से माजूर है। आंखों की माजूरी कोई नुकसान नहीं देगी, बल्कि बाज अइम्मा के यहां तो नाबीना की इमामत बेहतर है। क्यों? वो बेचारा जो है बुराई को नहीं देखता जी। तो मालूम हुआ आंखों की बीनाई जरूरी नहीं है। आप तो नायब इमाम बन रहे 8 मरतबा या उससे जायद मरतबा, और दिल का अंधापन नुकसान देता है। दिल का अंधा कुछ भी कर सकता है, दिल का अंधा कुछ भी नुकसान कर सकता है। बसारत हासिल करने के लिए बसारत के असबाब हैं, और दिल की बसीरत हासिल करने के लिए तिलावत है, जिक्र है, दुआ है, इस्तिग़फ़ार है, सोहबत है, खिदमत है, और इल्म वालों की जो है मईयत है, और इल्म वालों के साथ रहना, अमल की कुव्वत। इसलिए मेरे बुजुर्गों, दावत के काम में नरमी, दावत के काम में इल्म वालों के साथ रहना, दावत के काम में आदमी समझ से काम करे। एक होता है दिल आंख का डॉक्टर, एक होता है कानों का डॉक्टर, एक होता है दिल का डॉक्टर। सारे अंबिया अलैहिस्सलाम इंसानों के कुलूब पर मेहनत करने के लिए आते हैं। अंबिया अलैहिस्सलाम जो आते हैं दिलों को फेरने के लिए आते हैं, दिलों पर मेहनत करने के लिए आते हैं। चुनाचे एक सहाबी रदी अल्लाह ताला नु पूछने लगे, नबी जी गुनाह क्या चीज है? आपने फरमाया गुनाह है मा यख्तुर बिबालिक, जो तेरे दिल में खटके वही गुनाह है। आदमी कच्ची बात, कमजोर बात, गैर मुनासिब बात कहने के बाद देखता, किसी ने देखा तो नहीं है, उसने देखा है जिसको देखने के लिए आंख नहीं चाहिए, उसने देखा है जो 2 के साथ 3रा, 3 के साथ 4था, 4 के साथ 5वां, उसने देखा है जिसको देखने के लिए रोशनी की जरूरत नहीं पड़ती जी। तो मेरे बुजुर्गों, दावत के काम के लिए इल्म जरूरी, ईमान जरूरी, तवाज़ो जरूरी, और दावत के काम के लिए फरिश्तों वाला मिजाज जरूरी। फरिश्तों के मिजाज है इताअत, और आदमी का मिजाज है दोनों तरह का। शैतान का मिजाज है गुमराही, गुमराह करना, गुमराह होना, क्योंकि गलती ना हो ये तो फरिश्ता है, फरिश्तों से गलती नहीं होती, उनकी इस्मत का, उनकी जय सलामती का अल्लाह पाक खुद जय इरशाद फरमाते हैं, ला यासून अल्लाह मा अमरहुम, फरिश्ते कहे के खिलाफ नहीं करते, जो कहा जाता वो करते। और शैतान क्योंकि गलती करे और माफी ना मांगे, ये शैतानियत है, ये तो शैतान पना है कि सजदा भी नहीं किया और अकड़ भी रहा है, क्योंकि सजदा भी नहीं किया और अकड़ भी रहा है। खलकतनी मिन नारिन व खलकतहू मिन तीन, अल्लाह जी कैसे सजदा करूं, आपने मुझको बनाया है आग से। सच्ची बात यह है, जब आदमी के दिमाग में, दिल में आमाले सालिया नहीं होते, इसकी जय खोपड़ी भी खराब हो जाती है। इस बावले को यह पता नहीं है कि आग बर्बादी की चीज है और जमीन आबादी की चीज है। आग से तो हर चीज बर्बाद होती है, आग जला दो आप सारी नेमतें बर्बाद हो जाएंगी। और आप जमीन में देखेंगे हीरे जवाहरात, समंदर में देखिए क्या क्या माल है। जमीन तो मुर्दों की भी जगह है और जिंदों की भी जगह है, जमीन में तो सारे फल दफन है, जमीन में तो अंबिया अलैहिस्सलाम है, अगरचे जमीन पर हराम है उनके जिस्मों को खाना, जमीन में सारे मादनियात हैं, जमीन में तो हीरे जवाहरात हैं, जमीन में तो वो खूबी है। जब आदमी में वो खूबी आ जाती है या अकरब इल्लाह बन जाता है, चुनाचे हदीस पाक में आता है, जब आदमी सजदे में गिर जाता है
और जमीन पर अपना माथा टेक लेता है, अकरब इल्लाह बन जाता है, अल्लाह का बहुत चहीता, बहुत पसंदीदा, बहुत नेक कुर्बत वाला। लिखा है उलमा ने, हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह जब सजदा करते, यूं कहते नमाज पढ़ने से पहले सजदे की जगह मिट्टी डालते, सजदा मिट्टी में करते, क्योंकि जब आदमी पेशानी रगड़ देता है, माथा झुका देता है, अल्लाह के यहां इसका भाव लग जाता है। अल्लाह के नबी अलैहि सलाम कयामत में जब अल्लाह को मनाएंगे, अल्लाह को सिफारिश करने के लिए अपने आप को पेश करेंगे, तो सजदा करेंगे बहुत लंबा, बहुत लंबा। अल्लाह पाक फरमाएंगे, इरफा या मोहम्मद, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठाओ, जो कहोगे मानी जाएगी। बात मनवाने के तरीके तीन होते हैं, या तो जर दो, या जोर दिखाओ, या जारी करो। जोर तो क्या दिखाएगा ये आदमी, जो खुलकल इंसान महीना, कमजोर पैदा हुआ है, ये बेचारा कमजोर है, कमजोरी का पुतला, कमजोरी का नमूना, कमजोरी का मुजस्मा। हम जर क्या दिखाएंगे, अपने पास है क्या? आदमी आता है खाली हाथ, खाली हाथ आता है, हाँ चार चीजों की रजिस्ट्री करा के लाता है, खाली हाथ तो आया है देखने में, लेकिन चार चीजें लिखत में लाया है। लिखा हुआ है अजल, लिखी हुई है रोजी, लिखी हुई है शकावत, लिखी हुई है सआदत। हर बच्चा जहां पैदा होगा, जब पैदा होगा, चार चीजें लिखत में आएंगी, कम उम्रहू व कम रिज़्क़हू व सआदतहू औ शकावतहू। ये नेकबख्त बच्चा है या बदबख्त बच्चा है, ये कितनी उम्र लेकर आया है और कितनी रोजी लेकर आया है, लिखत में है। वो आपने पुराने जमाने के दस्तरखान देखे होंगे ना, पीले रंग में होते थे कभी, उनमें लिखा हुआ होता था, मेहमान से तंग मत हो, ये तेरे दस्तरखान पर अपनी रोजी खा रहा है। उन दस्तरखान के कागज भी, कपड़ों के दस्तरखान पर लिखा हुआ रहता था। हमारे दिल्ली में तो अभी भी ऐसे दस्तरखान मिलते हैं कि मेहमान अपनी रोजी खा रहा है तेरे दस्तरखान से। हम डरते हैं 3:30 से, 5:30 से, 6:30 से। और सहाबा के बच्चे, पूछा एक से, कितने बच्चे हैं, मैंने तो इनको गिना भी नहीं है, बांदी से कहा इनको गिन के देखिए कितने। और कोई परवाह नहीं, खा रहे हैं, अल्लाह यकीनन दे रहे हैं। अंदाजे कुरान देखें आप, अपने बच्चों को हलाकत से, भूख के डर से ना मारो, नरज़ुकुकुम वइयाहुम, इयाहुम को बाद में बताया है, नरज़ुकुकुम कुम जमीर को पहले बताए, तुमको भी हम खिलाते हैं, उनको भी हम ही देते हैं। हम तो क्या कह रहे हैं, युगे कमजोर जो है भाई को, एक कमजोर भाई को लाया, एक जैसे आजकल भी लाते हैं ना, अरे इसको समझाओ, इस जमात में भागता रहता हर वक्त, 3 दिन 10 दिन चिल्ला, इसको भूत सवार है। जिसको भूत सवार है उसको तो कहते नहीं, और जिसको भूत सवार नहीं उसको कहते हैं भूत सवार है, इसको भूत तुझे सवार है, कहते इसको समझाओ, इसको एक भूत सवार है। भैया भूत तुझ पर है, इस पर नहीं है, क्योंकि इसे समझाओ। नबी जी के पास लाया गया, कह जी इसे कुछ समझाइए। फरमाया तुर्दकु बिदुआफाइकुम, तुम्हें रोजी तुम्हारे कमजोरों की वजह से मिलती है, कमाने से नहीं है, वरना मजदूर सबसे ज्यादा मालदार होते, और ये कुली सबसे बड़े सरदार होते, और ये खेती करने वाले सबसे ज्यादा मालदार होते। ये बोरी उठाता है कुछ क्या पाता है, और ये कलम चलाता है, लो आलो हलो कहता है और कलम लिखता है, लो। रोजी आसमानी निजाम में है, रोजी आसमानी निजाम में। तो इसलिए मेरे बुजुर्गों, जो बच्चा भी आएगा वो तो रजिस्ट्री करा के लाएगा। हम तो मेहनत के मुकल्लफ हैं, लेकिन इल्म की रोशनी में ईमानी ताकत के साथ मेहनत करेंगे और नरमी से मेहनत करेंगे,
مامون رشید کو کسی نے سختی سے دعوت دی. تو مامون رشید تو پڑھے لکھے سمجھدار تھے, کہنے لگے تو موسیٰ نہیں, میں فرعون نہیں. تو موسیٰ نہیں ہے اور میں فرعون نہیں ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے حکم ملا ہے نرمی سے بات کرو, لہذا آپ بھی نرمی سے بات کرو. نرم لوہا گرم لوہے کو کاٹتا ہے بھائی. وہ چھینی جو نرم ہوتی ہے جی نہیں, نرم رسی باندھ دے دی چھچوں کو. سکندر ذوالقرنین سے پوچھا نا کہ آپ دنیا میں کیسے چھائے ہو, دو بھلے لوگ, ایک سلیمان علیہ السلام اور ایک سکندر ذوالقرنین, ایک بخت نصر ایک نمرود, اور پانچویں آ رہے ہیں. آپ پوری دنیا میں کیسے چھائے ہو, آپ کو پوری دنیا پر غلبہ کیسے ملا ہے, کیا بات بتائی انہوں نے. حضرت سکندر ذوالقرنین نے بتایا کہ جو میرے اپنے آدمی تھے جو مجھے مانتے تھے میں نے ان کے ساتھ اچھا برتاوا, اچھا سلوک, اچھا سلسلہ احسان کا اور خیر خواہی کا وہ باقی رکھا. لوگ احسان کے غلام ہیں, منہ سے کھاتا ہے آنکھوں سے شرماتا ہے. بڑے سے بڑے آدمی کو آپ کوئی چیز لے جاؤ اس کے چہرے پہ جھکاؤ آ جائے گا, اور آنا بھی چاہیے. حدیث میں آتا ہے جو تھوڑے کا شکر ادا نہیں کرتا وہ زیادہ کا کیسے کرے گا, جو انسان کا احسان نہیں مانتا وہ خدا کا احسان کیسے مانے گا. احسان ماننا انسانیت ہے. یوں کہیں میں نے اپنے دشمنوں کو اپنے غیروں کو ایسے برتاوے سے اور ایسے سلوک سے اور ایسے اچھے اخلاق سے اور ایسے اچھے معاملے سے برتا وہ میرا اپنے بننے پر مجبور ہو گئے. بھینس بھاگی آتی ہے, بھینس کا بچہ پکڑ لو, چارہ لے لو, اونٹ بھاگے گا آپ کے پیچھے. جو عورتیں دیہات میں بھینسوں کو چارہ ڈالتی ہیں ان کو دودھ دیتی ہیں, اور جو دوسرا کوئی چلا جائے دوسری کوئی چلی جائے لات مارتی ہیں. نرمی احسان بڑی چیز ہے, اس لیے دعوت کے کام میں لچک. حضرت نوح علیہ السلام بیٹے کو کیا کہہ رہے, یا بنی ارکب معنا, اے میرے بیٹے, اے میرے بچے, اے میرے منے, آ جاؤ بیٹا کشتی میں بیٹھ جاؤ. ہاتھ پکڑ کر پیر پکڑ کر نہیں ڈال لے, لچک سے نرمی سے خوبی سے. یا بنی ارکب معنا, ہم تو اپنوں کی بھی خوشامد کریں گے پرایوں کی بھی خوشامد کریں گے. خوشامد بڑا راستہ ہے. جو کام کسی چیز سے نہیں ہوتا وہ نرمی سے, خوشامد سے, عاجزی سے, برتاوے سے, بھلے برتاوے سے ہو جائے گا. حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے ابا کو کہا دیا ابتی یا ابتی, اے ابا جی, اے ابا جی, اے ابا جی. دعوت کا کام نبھانے کا کام ہے. حضرت لوط علیہ السلام نے نافرمان عورت کو نبھا لیا اور چھوڑا نہیں, بھگایا نہیں, طلاق نہیں دی, گھر سے نہیں نکالا. ہم تو کیا کہتے ہیں, میں تو بہت تیار ہوں قربانی کے, لیکن وہ لیکن کہاں پڑتی ہے, کبھی بیوی پر, کبھی بیٹے پر, کبھی بھائی پر. میرے بھیا حضرت یوسف علیہ السلام نے جو کام کیا ہے اور لیکن نہیں کہا, کام تو کرنا چاہتا ہوں لیکن یہ بھائی. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کوئی عذر نہیں کیا, کام تو کرنا چاہتا ہوں لیکن ابا, کام تو کرنا چاہتا ہوں. حضرت نوح علیہ السلام نے کبھی نہیں کہا لیکن میری بیوی, لیکن میرا کنعان, کبھی کچھ نہیں. اور دنیا کا پہلا قصہ پڑھیں, اللہ نے امر کے ساتھ فرمایا ہے وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنِ آدَم, اے نبی جی آپ ان کو حابیل اور قابیل کا قصہ سنائیے. دعوت کے کام میں بیٹے رکاوٹ بنیں گے لیکن ہم رکاوٹ بنائیں گے نہیں. حابیل بیچارہ تیار ہے,
قابل تیار نہیں. آدم علیہ السلام نے دونوں کو ترکیب بتا دی, راستہ دکھا دیا, دیکھو تم وہ کرو جو خدا کہہ رہے ہیں. یہ 40 لڑکے 40 لڑکی آئی ہیں, اور رشتے کا سلسلہ یہ ہے, پہلے جوڑا اگلے جوڑے سے, جو لڑکی جوڑے میں آئے گی وہ اگلے لڑکے شادی ہوگی. آدم علیہ السلام کے 40 جوڑے, الا شیش, شیش علیہ السلام اکیلا آئے چونکہ ایک جوڑا بگڑ گیا تھا. مجھے تاریخ نہیں سنانی, مجھے تو یہ عرض کرنا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام الجھے نہیں, پھنسے نہیں. ان بیٹوں کا معاملہ ذرا سلجھا دوں, پھر 4 مہینے لگاتا ہوں, پھر 5 مہینے لگاتا ہوں. دونوں کو یوں کہہ دیا, ایسا کرو اپنی اپنی قربانی پیش کر دو اس پہاڑ پر. حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے پہلے دنیا کی تاریخ میں یہ رہا ہے کہ قربانی یا اس طرح کی کوئی نیکی, مال غنیمت وغیرہ پہاڑ پر رکھا جاتا, سفید آگ آسمان سے آتی, جلا کر ختم کر دیتی, یہ قبولیت کی نشانی ہوتی تھی. اور جس کا صدقہ, جس کی زکات اور جس کے جو جی مال غنیمت قبول نہ ہو, وہ مردود ہوتا تھا, پڑا رہتا تھا, قبول نہیں ہوتا تھا. یہ تو عیسیٰ علیہ السلام سے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نظام زندگی بدلا ہے. آپ نے بتایا بھائی دونوں اپنا اپنا پیش کرو صدقہ, اپنی اپنی قربانی پیش کرو. حضرت حابیل نے پیش کیا بہترین دمبا, کیونکہ یہ جانور پالتے تھے, 19-20 سال کی عمر تھی. قابیل نے رکھ دی جو, کیونکہ یہ کھیتی کرتے تھے. کھیتی کرنا کوئی عیب نہیں ہے, مزدوری کرنا کوئی عیب نہیں ہے. حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں تو لکھا ہے وہ کھیتی کرتے تھے, لال بیل اللہ نے اتارا تھا, اور پیشانی سے پسینہ پوچھتے. تبھی تو اللہ پاک نے فرمایا ہے ہم نے کہا نہیں تھا تھکو گے, بھوک بھی لگے گی, دھوپ بھی لگے گی. عورتوں کے لیے نہیں کہا, یہاں بھی سمجھو قرآن میں یہ مضمون جہاں بتایا ہے وہاں خطاب آدم علیہ السلام کو ہے. مفسرین نیچے لکھتے ہیں عورت کموانے کی چیز نہیں ہے. بہت برا لگ جائے گا آپ لوگوں کو, ہم تو ٹر تلاش کرتے, ٹر کلیکٹر کلیکٹر نہیں, ماسٹر ماسٹر نہیں, چیف منسٹر نہیں. کیا چاہتے ہو؟ گھر کی چیز کو گھر کی چیز رکھو, کیونکہ وہ قوم کبھی ترقی نہیں کرے گی جو عورتوں کو پیشوا بنائے گی, وہ قوم کبھی ترقی نہیں کرے گی جو عورتوں کو سردار بنائے گی. گھر کی چیز گھر میں, باہر کی چیز باہر میں. رات کے کام رات میں, دن کے کام دن میں, تنہائی کے کام تنہائی میں, اور سب کے سامنے کے کام سب کے سامنے. تو قرآن میں جو لکھا ہے انداز, آپ کسی دن پڑھ لینا, اتنے ہم نے کہا نہیں تھا تمہیں بھوک لگے گی, کمانا پڑے گا, تھکو گے. عورت کو نہیں خطاب کیا, حالانکہ ہوا ہیں ساتھ میں. نہیں, وہ کموانے کی چیز نہیں, اس کا کام الگ ہے, اس کا نظام الگ ہے, اس کی تربیت الگ ہے, اس کا حساب زندگی کا الگ ہے. تو میرے بزرگوں, قابیل کو اور حابیل کو اللہ پاک کے نبی حضرت آدم نے, ابا نے بتا دیا تم ایسا کرو. قابیل کا جو ہے جو کا جو ہے صدقہ کب پسند نہیں آیا, حابیل کی قربانی اللہ کو بھا گئی اور وہ دمبا آ کے جل گیا, لیکن جو قربانی میں قبول ہو جاتا ہے وہ ضائع نہیں ہوتا. دیکھنے میں کیا لگتا ہے, جو پودا زمین میں جاتا ہے وہ خراب ہو جاتا ہے, وہ خراب نہیں ہوتا, وہ بچ جاتا ہے. جو گٹھلی جو بیج سڑے گا وہی بچے گا. جتنے پودے بنتے ہیں اور جتنے یہ پیڑ ہوتے ہیں ان کے بیج ختم ہو جاتے ہیں. دکھایا ہے جو اللہ کے لیے ختم ہو جائے گا اسی کو بچائیں گے. چنانچہ لکھا ہے مورخین نے, مفسرین نے, یہ حابیل کا دمبائی حضرت اسماعیل کی جگہ کام آیا ہے, جنت میں چروایا ہے, اس کو بچوایا ہے. تو وہ تو لمبی بات ہو رہی تفسیری, میں تو یاد کرنا چاہتا تھا ہمارے بیٹوں کے چکر میں ہم نہیں پڑیں گے, کام کریں گے. آدم علیہ السلام تو دونوں کو سمجھا کر پیدل حج کرنے کے لیے چلے گئے, ہندوستان سے 40 حج کیے پیدل. ہم کام میں الجھیں گے نہیں,
काम तो बहुत करता लेकिन लेकिन मेरा पड़ोसी, क्या पड़ोसी, हजरत इमाम साहब छत पे चढ़ गए, चढ़ते थे और माशाल्लाह मसाइल का इस्तिंबात करते, जो बात न समझ में आती उसके लिए दुआ फरमाते, और पड़ोसी ढोल बजाता, शोर मचाता, चीखता चिल्लाता, नहीं उलझे उससे। एक दिन सन्नाटा है, पड़ोस में कोई है नहीं, क्या बात है, हजरत तो खुश नहीं हुए, हमारा जैसा ओछा मुल्ला जी तो क्या कहता, खुदा के यहां देर तो है अंधेर नहीं है, होगा काम बेचारे का, हमारा सब्र जो है ना बहुत बड़ी चीज है। नहीं, हजरत इमाम साहब ने तो मालूम किया कि क्या हुआ पड़ोसी को, कि जी उसको तो पुलिस पकड़ के ले गई। हजरत इमाम साहब तो जेल खाने गए, थाने गए, हालांकि बड़ी बड़े काजी बनने के लिए तैयार नहीं हुए, बड़ा रुतबा लेने के लिए तैयार नहीं हुए, आज छुड़ाने के लिए गए। वहां के जेल के अफसरान कहने लगे, देख के हजरत कैसे आ रहे हैं, जब अंदर में कोई कुव्वत होगी तो आग में भी नहीं जलेगा, आग भी यूं कहेगी जल्दी से निकाल लो जिनको निकालना, वरना हम बुझे, हमारी आग की जय कुव्वत बुझी जा रही है। ये फिस्क फजूर के गंदे माहौल में नूरानी काम करेगा, ईमानी काम करेगा, इसकी कुव्वत तो बाकी रहेगी, ये आग में भी जाएगा जलेगा नहीं। यूं कहे हजरत इमाम साहब को देखकर वो जेलर खड़े हो गए, क्या बात है हुजूर, अरे भाई तुम हमारे पड़ोसी को ले आए, पड़ोसी को भी छोड़ दिया और पड़ोसी के साथ कुछ और भी छोड़ दिया, हम पड़ोसी के साथ ऐसे रहेंगे। हजरत जिब्रील अमीन के बारे में अल्लाह के नबी जी यूं फरमाते हैं, मुझे जिब्रील अमीन पड़ोसी के बारे में इतनी ताकीद फरमाते, अल्लाह के नबी जी इरशाद फरमाते हैं, मैं ये ख्याल करने लगा, ये गुमान करने लगा कि शायद पड़ोसी को मरने के बाद वारिस भी बनाया जाएगा। तीन पड़ोसी होते हैं, एक तीन हक वाला, एक दो हक वाला, एक एक हक वाला, पड़ोसी भी है मुसलमान भी है, पड़ोसी भी है रिश्तेदार भी है, कराबत का हिस्सा अलग, रिश्तेदारी का जो है हिस्सा अलग, ईमान का अलग, पड़ोस का अलग, तीन हक है, क्योंकि दो हिस्से वाला पड़ोसी भी होता है, ईमान भी है और रिश्तेदारी भी है, क्योंकि ईमान का हिस्सा अलग और पड़ोस का हिस्सा अलग, तीन हिस्से वाले नहीं एक है, कि ये मेरा पड़ोसी है कोई भी हो, कसे वाशद ईसाई हो यहूदी हो, हम इंसान हैं सबके साथ, हैवान नहीं है, हमें तो शिकार को और किसी जानवर को जिबा करने का हुक्म है, छुरी तेज कर लो और नरमी से करो, हम तो जानवरों के साथ भी अच्छे अखलाक के मामूर हैं। आप अलैहिस्सलाम एक बाग में तशरीफ ले गए, आपके मिजाज शरीफ में ये था दूर जाते थे ताकि बेपर्दगी भी ना हो और बदबू भी ना हो, आवाज भी ना आए, दूर तशरीफ ले जाते, आप एक बाग में तशरीफ ले गए, आपने जरूरत से जो है फरागत हासिल कर ली, कजाए हाजत के बाद आप आने लगे तो एक ऊंट ने दरखास्त लगा दी, रहमतुल्लिल आलमीन है, रहमतुल्लिल दुआत नहीं है, लिल कुजात नहीं है, रहमतुस्साइमीन नहीं है, वो रहमतुल्लिल आलमीन। ऊंट ने दरखास्त लगाई, आदमी वहां रहता है जहां को आंसू पूछने वाला हो, आदमी वहां रोता है जहां को आंसू पूछने वाला हो। उसने शिकायत की, दरखास्त लगाई, नबी जी ये मुझसे काम ज्यादा लेते हैं और मुझे खुराक कम देते हैं। आपने आकर हल किया, पूछा लिमन हाजिल जमल, ये ऊंट किसका है। एक आदमी ने कहा जी सहाबा में फर्क ये था, जो दिल में सो जबान में, जो जबान वो दिल में, चालाक नहीं, अय्यार नहीं, मक्कार नहीं, बहुत साफ सुथरे लोग। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला ने फरमाते हैं, चाल चलो उनकी जो खैर पर मर गए, दिल के साफ सुथरे, तकल्लुफात से बहुत खाली, इल्म गहरा, इल्म गहरा, तकल्लुफात से खाली,
अखरोट नहीं पहचानते अखरोट क्या चीज है, रुमाल में और चपाती में फर्क नहीं कर पा रहे। और हमारा बच्चा तो बावला है, एक 10 नंबर का जेब में रखा हुआ अजाब उसके हर नंबर को जानता है। एक बड़े भी कहने लगे मैं तो कुछ जानता नहीं, लाल और हरा जानता हूं, हरा दबाता हूं सुन लेता हूं, लाल दबाता हूं तो बंद हो जाता, बस इतना, इससे अलावा कुछ नहीं जानता। हम तो हर चीज की इब्तिदा पहचानेंगे मिट्टी से है, हर चीज की इंतहा पहचानेंगे मिट्टी हो जाएगी, बस बीच में क्या कुछ नहीं पता। सीधे साधे पड़ोसियों के साथ अच्छे बर्तावे, अल्लाह के नबी जी तो यूं फरमा रहे, ये शिकायत कर रहा है, इसको खुराक ज्यादा दिया करो, काम ज्यादा लेते हो खुराक कम। अल्लाह के नबी जी तो बाजार के भी नबी हैं, मस्जिद के भी नबी, बाजार के भी नबी। आप गए मार्केट में, बाजार में, आपने हाथ डाला डेयरी में, और डेयरी में हाथ डालने के बाद जी भीगा हुआ अनाज निकला, आपने फरमाया लिमन हाजी सबूरा, ये डेयरी किसकी है? वो चालाक नहीं है, सीधा कह दीजिए मेरी है। फरमाया जो हमको धोखा देगा वो हम में से नहीं, हम तिजारत के उसूल लेकर आए हैं, बाजार का दीन लेकर आए हैं, बाजार के दीन को बाजार में लाएंगे। इन्हें चिल्ला लगाया हुआ, 4 महीने लगाया हुआ, चलो उससे लेंगे गोश्त वो सस्ता लगाएगा। हम तो हजरत अली से सीखेंगे, बाजार में गए हैं, एक कुर्ता बेचा जा रहा है, खरीद लिया नौजवान बच्चे से, उसके अब्बा आए पूछने लगे कुर्ता किसने खरीदा है, कितने का बेचा है। तहकीके हाल रखना, औलाद का ध्यान रखना, ये अपनी नस्ल को बचाना है। हमें पता ही नहीं किसने क्या बेचा, कब बेचा, क्या कर लिया, याद रखना, ऐसा धोखा देगा तुझे पता भी नहीं चलेगा। एक साहब आए थे, ऐसे ऐसे हाल के थे, इतने रुपए में मैंने दे दिया, ये हजरत अली के पास जा रहे हैं। कौन? दुकानदार। हुजूर मेरे बच्चे ने ज्यादा महंगा कब कुर्ता बेच दिया है आपको, आप थोड़ा इसको कम कर लीजिए। देखो उल्टा मामला, अब तो दुकानदार से कम करवाते हैं, वहां दुकानदार कम करवा रहा है हजरत अली से कि ये कुर्ता इतने का नहीं है, बच्चे ने आपको महंगा लगा दिया। यह है दावत का उसूल, यह दीन का उसूल, यह दावत है इस्लाम। फरमा हमारा मामला हो चुका, हम तो ढूंढते हैं भाई हफ्तेवारी इज्तिमा है, गोश्त खरीदना है, किसी कुर्बानी देने वाले को कुर्बानी करेंगे जाके, तो वो तबले हुए हैं तो जमात के लिए ले जा रहे, जमात को बेचेंगे नहीं, दीन को बेचेंगे नहीं, जो हमारी मुकद्दर की रोजी वो आ जाएगी। मेरे बुजुर्गों दावत को बेचेंगे नहीं, यानी इसका भाव नहीं लगवाएंगे, हम तो बचा के रखेंगे कयामत के लिए, जैसे हजरत उमर ने बचाया। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला मुल्के शाम चले गए, मुल्के शाम जाने के बाद आपको मालूम है हजरत खालिद बिन वलीद इरशाद फरमाया करते थे, ये फजाइल हयात साहबा में लिखा है, अगर मुल्के शाम का मसला दीन के लिए ना होता, सिर्फ दुनिया के लिए होता, जब भी मुल्क शाम आबादी के, रहाइश के, सुकूनत के इख्तियार करने के काबिल था। क्यों? वहां के फल अच्छे होते हैं, संतरे आपके हाथों में नहीं आएंगे। कुरान खुद कहता है बारकना हौलहू, हमने बरकत दी है इसके इर्द गिर्द, वहां के सेब, वहां के संतरे, वहां की तमाम फल की चीजें देखो आप, आप पहचान नहीं पाएंगे तरबूज है या ये पपीता है, अब देखिए आप। यूं कहे हजरत उमर रजी अल्लाह तआला को शानदार किस्म का खाना दस्तरखान पर लगाया गया, कहने लगे ये बताओ वो फुकराए मुहाजिरीन जो गुजर गए उनको क्या मिलेगा, हमको हमारे ईमान पर ये मिल रहा है, जो सामने आ जाए बस। आदमी इब्तिदा सोचे, इंतहा सोचे। यूं फरमाया किसी बावले ने, बावले भी सब जमाने में होते हैं ना जी, कहने लगे उनको तो जन्नत मिलेगी। फरमाने लगे हाजा बउन नाजीम, ये तो बहुत बड़ा फर्क है, उनको नेक आमाल पर जन्नत मिले, हमको नेक आमाल पर ये दस्तरखान मिले। अजहब तुम तय्यिबातिकुम, इस आयत को पढ़ते रहे और अफसोस करते रहे।
سوچ سچ کے قدم اٹھائیں گے, کیا کہنا ہے کیا کرنا ہے, کیا کہنا ہے کیا نہیں کہنا, سوچ سوچ کر. تو دعوت کا کام نرمی, دعوت کا کام توازو کا, دعوت کا کام کیا ہے, حکمت کا, محبت کا. ایک صحابی آئے اللہ کے نبی جی سے, کہنے لگے میرا تو زنا کو جی چاہتا ہے. کیسے صحابہ ہے, سیدھے سادھے, یہ نہیں اندر کچھ اور باہر کچھ اور, مسجد کا دیندار اور ہے بازار کا بے دین الگ ہے. ہم تو تنہائی میں بھی خدائی سے ڈریں گے, مجمع میں بھی خدائی سے ڈریں گے. اس لیے لکھا ہے علماء نے, جس کی تنہائی اچھی اس کی محبت تو سب کے دل میں بیٹھے گی. ایک بزرگ سے کسی نے پوچھا نا, حضرت یہ کیا بات ہے, ایک آدمی ایک بات کہتا ہے بہت غصہ آتا ہے, جی چاہتا ہے اس کا منہ نوچ لوں, اس کا منہ چیر دوں. وہی آدمی ایک بات کہتا ہے دوسرا آدمی وہ بات کہتا ہے, بات وہی ہے آدمی بدل گیا. جی چاہتا ہے اس کا منہ چوم لوں, جی چاہتا ہے اس کا منہ کا بوسا لے لوں, یہ کیا فرق ہے؟ فرما اخلاص عدم اخلاص کا فرق ہے. کہنے والا جب اخلاص سے کوئی بات کہے گا اس کی بات گھر کر جائے گی, دل میں اتر جائے گی, بھائی سے محبت, بھائی سے قربت, بھائی سے سعادت بنے گی. اور اگر کوئی آدمی چھیڑ چھاڑ کے لیے دوسروں کو ذلیل کرنے کے لیے کوئی بات کہتا ہے اس کا اثر الگ ہوگا, اس کا اثر الگ ہوگا. ہم تو میرے بزرگوں ہر ایک کے ساتھ اچھے برتاوے کے عادی بنیں گے. جی ہم تو ہر ایک کے ساتھ اچھے, سرکار کے پاس تشریف لایا ہے, آئندہ کے اعتبار سے تشریف عرض کر رہا ہوں. آئے ایک صاحب, رات کو سارا کھانا کھا لیا, آپ نے کھلا دیا. دائی کا مزاج کھلانے کا ہوتا, کھانے کا نہیں ہوتا. اگر اکیلا کھانے کے شوق ہے معلوم ہوا دعوت میں کمزوری ہے, اور اگر بلا کے کھلاتا ہے یہ ابراہیمی مزاج ہے. آپ پڑھیں اس کو, اس واقعے کو قرآن میں کئی جگہ بتایا ہے. ابراہیم علیہ السلام کے پاس 8 یا 11 یا 4 فرشتے آ گئے. جبریل علیہ السلام ہر شکل میں امیر ہیں, وہ تو بڑھیا قسم کا ایک بڑھیا قسم کا گوشت بھون کر لے آئے. کوئی پرچہ نہیں دیکھا کہاں سے آئے, کون ہو, کیا ہو. ہم تو بہت ساری تحقیقات کرتے ہیں جب چائے پلاتے ہیں. وہ تو فوراً بھون کر لے آئے. یوں کہیں جب فرشتوں کے سامنے رکھا, بھائی کھاؤ, وہ بیچارے کھائیں نہیں, فرشتے کھاتے نہیں, سوتے نہیں, فرشتے صحبت نہیں کرتے, فرشتے جو ہے انسانوں جیسی عادتوں کے آدمی نہیں ہیں. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کہنے لگے کھاؤ نا بھائی. تو انہوں نے صاف بتا دیا, ہم تو فرشتے ہیں, آپ کو لڑکے کی خوشخبری دینے آئے ہیں اور آپ کے بھتیجے کی قوم کو برباد کرنے آئے ہیں. تو دعوت کا مزاج ہے اکیلا نہیں کھانا, سب کے ساتھ کھانا. حضرت سلیمان علیہ السلام کے ایک پیالے پر 1000 آدمی بیٹھنے لکھے ہیں. ایک برتن پر 1000 آدمی بیٹھ جاتے ہیں. یہ کولیاں کٹوریاں نہیں, جس ہاتھ میں جتنے, جس پلیٹ میں, جس برتن میں جتنے زیادہ ہاتھ لگیں گے وہ اتنی برکت. لیکن سنت چھوڑنے پر حضور کے سامنے ایک آدمی کھانا کھا رہا ہے, اللہ کے نبی جی دیکھ رہے ہیں, حضرت عائشہ پوچھ رہی ہیں, اللہ کے نبی جی کیا ہوا, کھانا کم ہو گیا. فرمایا ایک آدمی بغیر بسم اللہ کے شریک ہو گیا, اس کا اثر ہے. حاجی صاحب اشراق پڑھی, چاش پڑھی, ہوا بین پڑھی, تہجد پڑھی, صلاۃ و تسبیح پڑھی, لیکن یہ 4 پڑھے ہیں. 2 کمروں میں 4 ہیں اور انہوں نے نماز بھی نہیں پڑھی اور انہوں نے وضو بھی نہیں کری اور سورج چڑھ چکا ہے. تیری اشراق, تیری چاش, تیری ہوا بین کیا کام کرے گی؟ جبریل امین انتظار کر رہے ہیں, اللہ کے نبی اندر انتظار کر رہے ہیں, جبریل آنے والے ہیں اور جبریل اندر جانے کی جائے انتظار میں, دونوں پریشان, بڑے فرشتے پریشان اور سید الانبیاء پریشان.
आप अलैहिस्सलाम ने बेचैनी में घर को देखा, टटोला, एक चारपाई के नीचे कुत्ते का बच्चा निकल आया। आपने उसको भगाया, पानी छिड़का, सफाई करी, जिब्रील अमीन आ गए। सलाम दुआ के बाद बातचीत हुई, हम तो बहुत देर से इंतजार कर रहे हैं, वो भी कह रहे हम भी बहुत देर से इंतजार कर रहे हैं। और इसके बाद जाब्ता बताया, जाब्ता सुनाए हुए, फरमाया उस घर में नहीं जाते जिसमें कोई बेगुसला हो या कुत्ता हो या खिंजीर हो या किसी जानदार की तस्वीर हो। आजा मिन फजली रब्बी, लिख छोड़ा है, क्या होता है इससे? कैप्सूल को फोटो में बना के लिख रखा है भैया, कैप्सूल तो खानी पड़ेगी, दिखानी नहीं पड़ेगी। जब बड़े जिब्रील नहीं आ सकते बड़े नबी के पास, इस कुत्ते के होते हुए बताओ हमारे घरों में बेहतियाती जाब्ता है हर एक चीज का। हज़रत अबू हुरैरा के आए अल्लाह के जय नबी की जिंदगी पूछने, हज़रत आयशा से पूछने आए, अम्मी आप ये तो बताएं अल्लाह के नबी जी रात को कुरान कैसे पढ़ते नमाज में, आहिस्ता या जोर से? क्योंकि तलब तो जय चाहिए, जहां माल होगा वहां लोग जाएंगे। अम्मी ने फरमाया कभी तो आहिस्ता पढ़ते थे, कभी जोर से पढ़ते थे, लेकिन ये मर्दों का दीन है, औरतों का नहीं। कभी आप जाके सुना दो हज्जन को, हाँ आजकल तो हर चीज को बताते ना वहां, पहले मर्दों को मर्दों की बातें बताई जाती, औरतों को औरतों की बताई जाती, आजकल सब चीज सब जगह जाता है, हर माल हर जगह। औरतें तो हमेशा मगरिब हो, ईशा हो, फजर हो, आहिस्ता पढ़ेंगी, मर्दों का अलग मसाइल है। जनानी मार्केटें अलग होती, मर्दानी कपड़े अलग होते हैं, आज कोई तमीज ही नहीं रही, सब सब पहन रहे हैं। पूछने लगे हजरत अबू हुरैरा, अम्मी अल्लाह के नबी वित्र कब पढ़ते थे? हम तो औरत से आयतुल कुर्सी इसलिए नहीं सही कराते, ये मेरी घरवाली। वाजी वाह, बहुत से लोग पढ़ी लिखी औरत से इसलिए फायदे नहीं उठाते, इसका दिमाग खराब हो जाएगा, पहले से कब सही है उसका। यू कहें अल्लाह के नबी की जिंदगी पूछी हजरत अबू हुरैरा ने कि आप वितर कब पढ़ते थे? फरमाया अम्मी ने कभी तो सोने से पहले पढ़ते और कभी सोने के बाद पढ़ते, तहज्जुद के वक्त सुबह साजिद से पहले। शुक्र अदा किया अल्लाह का, अल्लाह का बड़ा एहसान है, अल्लाह ने दीन में आसानी फरमाई। फिर पूछा, देखो कैसी बातें पूछते थे ये, अम्मी ये तो बताएं अल्लाह के नबी जी गुस्ल कब करते थे? फरमाया कभी तो सोने से पहले कर लेते, कभी सोने के बाद करते नमाज से पहले। हद है हर चीज की, मिसवाक सुन्नत है तो मिसवाक में भी कुछ सुन्नत है, बीवी हलाल है इसमें कुछ हराम भी है, हर हलाल में हलाल, हर हराम में कुछ ना कुछ उसकी एहतियातें हैं। अल हलाल बैयिनुन वल हराम बैयिनुन वमा बैनहुमा मुश्तबहात, शक शुबे वाली चीजें अलग हैं, पाक चीजें अलग हैं, हलाल चीजें अलग हैं। मालूम करेंगे क्या हलाल है, क्या हराम, क्या मेरे खाने का, क्या मेरे खाने का नहीं। यूं कहें सोच सोच कर खाएंगे, ये क्या मेरे खाने की चीज है या नहीं। बिस्मिल्लाह से हर चीज हलाल नहीं होगी, यूं कहें बहुत सोच कर चलेंगे। नबी की जिंदगी दीन की पाबंद जिंदगी है, इसलिए मेरे बुजुर्गों हम तो मुआशरत का दीन भी सीखेंगे, मुआमलात का दीन भी सीखेंगे, अखलाक का दीन भी सीखेंगे, नरमी का दीन भी सीखेंगे। नरमी कहां तक है? एक मुंह में दांत भी और एक मुंह में जी जबान भी, नरमी और जी गर्मी का ताल्लुक है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला नु रोने लगे खिलाफत के बाद, हजरत सैयदना अबू बकर रजी अल्लाह तआला नु के विसाल के बाद, किसी ने पूछा आप क्यों रो रहे हैं? अरे भाई वो दोनों मेरे साथी दीन में नरमी करते, मैं मजबूती करता,
پختگی بتاتا. دو دین ہیں، ایک رخصتی دین ہے، ایک عزیمتی دین ہے، ایک تقوی کا دین ہے، ایک فتوی کا دین ہے. تقوی کا دین مزاج دین بتاتا ہے اور فتوی کا دین حدود دین بتاتا ہے. یہاں تک ہے بس. فتوی کا دین تو حدود بتائے گا اور تقوی کا دین مزاج بتائے گا. تقوی کا دین عظیمت کا دین ہے اور رخصت کا دین یہ تو فتوی کا دین ہے. جو حدود پر چلیں گے ان کے گرنے کا خطرہ ہے. صراط مستقیم، یوں کہ بیچ کے راستے میں چلو، بیچ راستے میں کنارے پہ چلو گے کبھی بھی یہ مر جاؤ گی. جو کنارے پہ چلتے ہیں وہ خطرہ کھاتے ہیں. تو بیچ راستے میں چلنی، یوں کہ سوائے طریق کو کہتے ہیں صراط مستقیم، بیچ کا راستہ. یوں کہ بیچ کے راستے میں چلو، ان ھذا صراطی مستقیما، یہ میرا سیدھا راستہ ہے، پکا راستہ. فتبعو، اسی کی چال چلو. ولا تتبعوا السبل، گلیاریوں میں مت چلو، چھوٹی چھوٹی گلیوں میں مت چلو، بہک جاؤ گے، پھسل جاؤ گے. یہ بھی حلال، یہ بھی حلال. پلاسٹک میں آ گیا، سود کے حلال کرنے کی شکلیں سوچتے. ہم تو احتیاط کے آدمی ہیں، احتیاط. تقوی، عظیمت کا دین. کیونکہ جو آدمی زندگی میں احتیاط کرے گا، اللہ پاک اس کو رعب دیں گے. سنتوں میں رعب ہے، سنتوں میں قیامت تک کے لیے رعب ہے. مسواک کا کوئی بدل نہیں، دعوت کے کام کا بھی کوئی بدل نہیں، اس انداز کا جو اللہ کے نبی سے صحابہ نے سیکھا ہے. انبیاء علیہم السلام توریت پڑھا کر دکھاتے ہیں، انجیل سنا کے دکھاتے ہیں، زبور سمجھا کے دکھاتے ہیں، قرآن پڑھ کے بتاتے ہیں. جو کوئی بڑی مشینری ہوتی ہے اس کا طریقہ لکھا جاتا ہے، یہ پانی کی ٹنکی ہے، یہ اس تیل کی ٹنکی ہے، اور اس کو انجینئر آ کے بتاتا ہے. سارے نبی انسانوں کو زندگی سکھانے کے لیے آئے ہیں، سارے نبی انسانوں کے ساتھ رہتے ہیں، انسانوں کی عورتوں کی گود میں رہتے ہیں سارے نبی، ایک نبی کے علاوہ. آدم علیہ السلام تو کسی عورت کی گود میں رہے نہیں، سارے مرد عورتوں کی نگرانی میں، ماں باپ کی نگرانی میں رہتے ہیں، سوائے عیسیٰ علیہ السلام کے، وہ کسی مرد کی نگرانی میں نہیں ہے. ہم تو معاشرت کا دین سیکھیں گے، اخلاق کا دین، نرمی کا دین، رہن سہن کا دین، رات کا دین، دن کا دین. جو آدمی 24 گھنٹے کی زندگی میں دیندار ہے، وہ فرما بردار ہے، اس کی دعوت میں بھی اثر ہے، دعا میں بھی اثر ہے، عبادت میں بھی اثر ہے، خدمت میں بھی اثر ہے. اس لیے میرے بزرگوں، ساری اجتماعی زندگی، انفرادی زندگی ہماری معاشرت. اللہ کے نبی جی مسجد میں تشریف فرمائے، ایک صاحب آئے، آپ تھوڑے حرکت میں آگے آئیے. وہ صحابی چوکنا ہے، کہنے لگے نبی جی کہیں بھی میں بیٹھ جاتا، بہت ساری مسجد خالی ہے. آپ نے فرمایا نہیں، آنے والے کا حق ہے، اس کا اکرام کیا جائے. حاضر اسود نہیں بنیں گے، آؤ ہم سے ملو. سینہ تان دیا ہے، نہیں، اکرام کرنا مسافر کے لیے، اکرام کرنا آنے والے کے لیے، اکرام کرنا مہمان کے لیے، یہ واجب ہے، یہ ہماری ضرورت ہے. ہم لوگوں کے لیے ہنسیں گے، ہم لوگوں کے لیے چلیں گے، ہم لوگوں کے لیے. یوں کہ جو سلام میں پہل کرے اس میں توازو ہے، اور جو سلام کے انتظار کرے اس میں کبر ہے. ہم تو لوگوں کو ہنس مکھ چہرے سے جو ملیں گے، ہم تو لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ ڈاکوؤں سے یوں کہہ رہے ہیں، مجھے تو تمہارے اندر بہت خیر دکھائی دے رہی ہے. اور ڈاکو پسینہ پسینہ شرمندہ، میں تو عورتوں کو بیوہ کرتا ہوں، یتیموں کو بچہ کرتا ہوں، جی بیوہ کر دیتا ہوں، یتیموں کو جو ہے بچوں کو یتیم بنا دیتا ہوں، اور فقیر بنا دیتا ہوں مالداروں کو. یہ کیا کہہ رہے ہیں بزرگ، کیا کہہ رہے ہیں؟ تقوی کا ایک رعب ہوتا ہے، اللہ والوں کے سامنے بولتی بند ہو جاتی ہے اچھا اچھوں کی. فرعون کی بولتی بند ہو گئی موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، کئی بار
आमाल की कुव्वत का सुन्नतों के रौब का एक अलग असर होता है, क्योंकि हुजूर की मदद की गई रौब से, 3 महीने की दूरी से या 1 साल की दूरी से आपका रौब पड़ता था, क्योंकि यही रौब कयामत तक आपकी सुन्नतों का है। ये सुन्नतें कयामत तक इसी रौब के साथ भेजी गई हैं। आपका रौब पड़ता था, आपकी सुन्नतों का भी रौब पड़ेगा। बहुत मुस्तकिल चीज है ये। आप आए ना तशरीफ लाए, आपने तलवार लटका दी एक दरख्त की टहनी को, एक ना समझ ने उठा लिया उसको और कहने लगा मैं यहफजुक मिन्नी, आपको मुझसे कौन बचाएगा। अल्लाह के नबी जी ने इत्मीनान से अजमत के साथ अल्लाह जैसे कहा वैसे लड़खड़ाते हुए इसके हाथ से तलवार गिर गई। कागज के फूलों में रंग होता है, खुशबू नहीं होती। सुन्नत के खिलाफ जो अमल किया जाएगा, अमल तो हो जाएगा लेकिन नूरानियत, कबूलियत, महबूबियत और रुजूइयत नहीं आएगी। क्योंकि अल्लाह के नबी जी ने उस तलवार को उठाया और यूं फरमाया तुझे कौन बचाएगा मुझसे। कहने लगा जो बर्तन में होता है वही निकलता है। कहने लगा आप ही भले आदमी बन जाइए, सुन्नतों का रौब। इसलिए मेरे बुजुर्गों हम तो बर्तावे में बहुत नरम, बहुत सलीके से, इंतहाई रहीम करीम, लोगों की खैरख्वाही में, लोगों की हमदर्दी में काम आएंगे। हजरत अली के पोते इमाम जैनुल आबिदीन लोगों के साथ भलाई करते, किसी के घर में आटे की थैली, किसी के घर में नमक की थैली, किसी के घर में और जरूरत की थैली डाल के जा रहे हैं। सबसे बड़ी ताकतवर चीज है गैब से यानी छुपकर खर्च करना। अल्लाह से पूछा ना ए अल्लाह पाक, आपकी जमीन हिलती थी, आपने लोहा गाड़ कर इसको मजबूत कर दिया, ये पत्थर गाड़ कर मजबूत कर दिया है, तो मालूम है कि पत्थर सबसे मजबूत चीज है। अल्लाह पाक ने हिलने वाली जमीन को पहाड़ की मेखों से जी मजबूत कर दिया। और एक दिन खुदा की ताकत आएगी, वही जल जिबाल सुय्यरत, उड़ा देंगे इनको रुई के गालों की तरह। ताकत खुदा की, क्योंकि जी इससे कोई बड़ी चीज है नहीं, लोहा है ना इसको तोड़ देता है, तो जी लोहे से भी कोई बड़ी चीज है। हाँ आग है ना, लोहा रोता है आग के सामने, क्योंकि जी आग से बड़ी कोई चीज है पानी है ना, ठंडा हो जाता है लोहा आग, क्योंकि जी पानी से भी कोई बड़ी चीज है, हवा है ना पानी को सुखा देती है, क्योंकि जी हवा से भी कोई बड़ी ताकतवर चीज है, वो इमाम जैनुल आबिदीन का अमल है। दाएं हाथ से खर्च कर रहे हैं, बाएं पड़ोसी को मालूम नहीं, छुपे हुए सदके का भाव गहरा है, भाव ज्यादा है। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे खामोश दुआ का असर जाहिरी दुआ से 70 गुना ज्यादा है। जाहिर की जो दुआ मांगेंगे उसका दुआ का भाव इतना नहीं है जितना छुपी हुई दुआ का भाव है। और मेरे बुजुर्गों हमें दोनों चीजें समझाई गई हैं, मगरिब पढ़ो, ईशा पढ़ो, फजर पढ़ो, जुमा पढ़ो, ईदैन पढ़ो, तेरे जोर से करो, जोर पढ़नी है, असर पढ़नी है तौरे से नहीं कुरान से, लेकिन तेरा आहिस्ता हर बात जोर से कहना ये कोई कमाल नहीं है, हर बात आहिस्ता कहना ये भी कोई कमाल नहीं है। जोर की बात जोर में कहेंगे, आहिस्ता की बात आहिस्ता से कहेंगे। हजरत उमर इब्न खत्ताब की बेटी हजरत हफ्सा बेवा हो गई। बेटी बेवा होने पर जो गम होता है, अल्लाह ना करे हम में से किसी को पेश आए, आमीन तो कह लो, तुम्हारे मतलब की चीज है। पिछले 3 चिल्ले पे क्या आमीन कहोगे जब तुम इसी पे भी नहीं कह रहे। यूं कहे हजरत अबू बकर को पेश की, आप मेरी बेटी हफ्सा ले ले। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला की पेशकश पर हजरत अबू बकर ने खामोशी इख्तियार करी, क्योंकि दाई बहुत सी जगह खामोश हो,
बोलना जवाब नहीं है, चुप रहना भी जवाब है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला को वक्ती तौर पर तो नागवारी हुई, लेकिन हुजूर की मजलिस में बात चल रही थी हजरत हफ्सा के निकाह की। दावत का काम, इबादत का काम, राजदारी का, असरार की, भेदों की हिफाजत का काम है। युग हजरत उमर की बेटी का निकाह हो गया हजरत हफ्सा का हुजूर से अलैहिस्सलातु वस्सलाम रजी अल्लाह तआला अन्हा वर्दाहा का जब निकाह हो गया, अब गए हजरत उमर के पास। ये गश्त खत्म हो गया इसलिए दुश्मनी बढ़ गई, इसके नुकसान बढ़ गए। होता क्या है, कोई चूक हो गई 14 गलतियों में से, अब सजदा सहू कर लोगे तो नमाज बन जाएगी, और 2 सजदा सहू नहीं करे तो नमाज दोबारा पढ़ो, ये कहेंगे। हम इस गश्त को नहीं करते इसलिए इसकी तलाफी हो नहीं पाती बयानों से, इसकी तलाफी नहीं हो पाती तश्कीलों से, क्योंकि सजदा सहू तो नमाज के बाद हो या नमाज में हो, फौरन हो। एक गलती करो 2 सजदे करो। अब हजरत उमर के पास तशरीफ ले गए सैयदना अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु, और जाकर यूं कहा, आपने अपनी बेटी हफ्सा पेश की थी, मैंने खामोशी लगाई, क्यों? ये क्यों बतानी जरूरी है? हजरत रसूल पाक अलैहिस्सलाम की मजलिस में बात चल रही थी इनके निकाह की, जब तक पूरी ना हो जाए मैं रसूल पाक अलैहिस्सलाम का राज कैसे फाश कर दूं? इन्हें हमको 3 आदमियों को बुलाया था, ये बात करी थी, इसलिए बुलाया था सबको बताओ। वो हमको जो अशरफ साहब ने और फलां साहब ने बुलाया और यूं कहा, किसी से मत कहना, फिर तुम क्यों कह रहे? अजीब तमाशे की बात है। बात अंदर की है, बताते बाहर हो, ऐसा बावला मिलेगा जो बुनियान को ऊपर पहनता हो, नीचे का कपड़ा ऊपर बांधता हो? वो हम है। क्योंकि हजरत हफ्सा का निकाह हो गया हुजूर से, बात चल रही थी, मैंने इरादा किया था अगर वो निकाह करेंगे तो बहुत अच्छा, वरना तो मैं निकाह कर लूंगा। अब अल्लाह का फजल है उनका निकाह पूरा हो गया। अब मैं अल्लाह के नबी की मजलिस का भेद नहीं बताना चाहता था, यह बात। एक साथी मजबूरी में आप दबाव डाल रहे हो, 5 लाख के खर्च की जमात बन रही है, एक आलिम की जरूरत है। वो बेचारा मजबूरी में कई दफा बात टला चुका, फिर आप पीछे ही पड़ गए। उसने आपको कान में एक बात बता दी, अब मशवरे में सुना रहे हैं आप, ये क्या है? दीन तो नीचे से वजू निकले, कान नाक पकड़वा के उसकी इज्जत रखे, और एक आदमी हमसे कोई बात कहता है, अपनी मजबूरी की बात सुनाता है, हम उसको, अरे भाई छोड़ो, वो कल मेरे पास आए थे, बहुत रो रहे थे, उनका हाल अच्छा नहीं, तेरा हाथ अच्छा नहीं, उसका नहीं पता नहीं, उनका हाल अच्छा नहीं है, अरे उसका हाल अच्छा नहीं, तेरा अच्छा नहीं पता नहीं। लोगों का ऐब छुपाओ, कयामत में अल्लाह तुम्हारे ऐब छुपाएंगे। लोग दुआओं की मजबूरी से, लोग जरूरत से, तुम्हें मोहब्बत से, कि तुम अमीर हो शहर के, तुम अमीर हो मस्जिद के, तुम अमीर हो, तुम आलिम हो, तुम फलाओ, लोग अपनी अमानतें रखते हैं। पहले तो लड़कियां मुसलमानों के पास लड़कियां अमानत रहती थी, अब किसी का राज भी किसी के पास राज नहीं रहता। हजरत सैयदना अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु, इनकी वालिदा मोहतरमा उम्मे सुलेम रजी अल्लाह तआला ने पूछती है, बेटा आज कहां थे बहुत देर में आयो? अम्मी अल्लाह के नबी जी की खिदमत में था। फरमा, देर क्यों हो गई? अम्मी अल्लाह के नबी जी की खिदमत कर रहा था। क्या खिदमत कर रहे थे? अम्मी ये नहीं बताया जा सकता, बात समझदार लोग बताते हैं, किसी आदमी की खिदमत करना ऐसा है जैसे मुर्दे को निलाना, मुर्दे को निलाया जाएगा लेकिन ऐब नहीं सुनाया जाएगा, वहां फोड़ा था, वहां ये था, वहां ये था। किसी की कुर्बत में रहो, राज फाश मत करो। क्या बताऊं क्या बताऊं, वो बता जो ना बताने की है। बहुत तमीज बांधता आदमी, कहना तो नहीं चाहता था, कहना तो फिर कौन मजबूर कर रहा आपको, आपके पेट में गैस है। बहुत जोर से सलाम करेगा, खैरियत से हैं आप, तबीयत ठीक है, और क्या हाल है? अरे भाई जो कहना है कहकर आ देने, लंबी तमीज का क्या मतलब है? बहुत समझदारी से, चौकन्नापन से चलना दावत का काम है।
لوگوں کو اللہ سے جوڑنا, لوگوں کو نبیوں سے جوڑنا, لوگوں کو علم والوں سے جوڑنا, لوگوں کو مسجد سے جوڑنا, لوگوں کو فرشتوں سے جوڑنا, یہ نازک کام ہے. ہماری بد اخلاقیوں سے نہیں جڑ سکتی امت. حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو لوگوں نے کہا, حضرت آپ تو چلے جاؤ گے, کوئی اصول دعوت لکھ دو, اصول تبلیغ لکھ دو, دعوت کے کام کرنے کے لیے کوئی اصول بتا دو. ارشاد فرمایا, امت نبیوں پر اور صحابہ پر جڑ سکتی ہے, کسی ایک فرد پر نہیں جڑ سکتی. انہوں نے حیات الصحابہ لکھی ہے, پڑھنے کی چیزیں چار ہوتی ہیں, بہت کوئی لمبی چھوڑی تقریر نہیں, باریک بات. چار چیزیں اصل ہیں بس تبلیغ میں. حضرات انبیاء علیہم السلام, حضرات انبیاء علیہم السلام کے مصاحبین صحابہ. آپ دیکھیے تو صحیح, یاسین شریف میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بھیجی ہوئی جماعت تیسرے سے نصرت کرائی تو حبیب نجار کا قصہ اللہ پاک نے سنایا ہے. معلوم ہوا جماعتوں کا ساتھ دینے والا مستقل آدمی ہوتا ہے. حضرت حبیب نجار کو مستقل قرآن نے سنایا ہے. دائی میں جب تک غم نہیں ہوگا اور دائی میں جب تک بے چینی نہیں ہوگی, کیونکہ دعوت میں اس کی قبولیت نہیں ہوگی. یا لیت قومی یعلمون, کہہ رہے کاش کہ میری باولی قوم, کاش کہ میری ناسمجھ قوم جان لیتی اللہ نے مجھے کیا دے دیا ہے. اگر ان کو بھی پتہ لگ جائے تو ان کو بھی یہ مل جائے. پتھر مار کر سیب دیتا ہے وہ. ہمیں گالی دینے والوں کو دعا دینی ہے, کیونکہ دائی میں جب تک اندر کی بے چینی, اندر کی کڑھن نہیں آئے گی, یہ آگے نہیں بڑھ سکتا. رونے کا مزاج, مانگنے کا مزاج, بقول سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, اگر رونا نہیں آتا فتباکی تو بھی تکلف رونے لگ جا. موت پہ جا رہے ہیں ہم, تعزیت میں جا رہے ہیں, جوان بیٹے کا انتقال ہوا ہے تو رونا نہیں پڑے گا وہاں, تو اور کیا کرنا پڑے گا. اس سے بڑا غم کیا ہوگا, امت دین کو نہیں سمجھ پا رہی. موسیٰ علیہ السلام کا جس ساتھی نے ساتھ دیا ہے, قرآن نے اس کو 23ویں پارے میں مستقل بتایا ہے. تو دعوت کے کام میں دو چیزیں, انبیاء اور انبیاء علیہ السلام کے ساتھ دینے والے رضی اللہ تعالیٰ عنہم. قرآن یعنی آسمانی کتابیں اور اللہ کے نبی کے فرامین. قرآن پڑھیں گے, رہبری, بصائر للناس, لوگوں کی دلوں کی روشنی, لوگوں کے دلوں کی رونق, لوگوں کے دلوں کی نورانیت ہے قرآن. حدیث, دو چیزیں بنیادی ہیں, ایک قرآن اور ایک نبی کے فرمان, بس. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ جب کوئی بات کہتے تو یوں فرمان